अपना फ्रिज कब आएगा? बहुत देर होगी अब। अरे वो देख आ गया अपना फ्रिज, निकाल रहे हैं बस। भैया जल्दी जल्दी ले आओ अब इसको। आजो आजो। हाँ भैया जल्दी लाओ, सुबह से इसने ठंडा पानी नहीं पिया। हाँ भैया ले आओ संभाल के लाना। यार ये खोल क्यों रहे हैं? इसको मुझे खोलना था। अरे रुक जा, अपना फ्रिज ना बहुत बड़ा है, अपनी लिफ्ट में नहीं आ पाएगा, देख छोटी सी है। अब ये सारा फ्रिज खोलेंगे क्या फिर? इन्होंने तो दोनों दरवाजे खोल दिए। हाँ हाँ खुल रहा है, देख तू। पहले फ्रिज के डोर को निकाल के अंदर ले जाएंगे लिफ्ट से। चल मैं लिफ्ट खोल रहा हूँ, साइड हो जा, बाकी का फ्रिज अंदर जाने वाला है। ये देख बस जा रहा है, अड़ गया। ओह चला गया अंदर। चल जब तक फ्रिज लिफ्ट से आ रहा है ना, हम स्टेयर से ऊपर चलते हैं। आजा आ रहा हूँ रुक। आजा अंदर पहुँच भी गया फ्रिज। हाँ, मैं तो थक गया, तू कैसे आ गई ऊपर? फाइनली आ गया अपना फ्रिज। है ना मस्त लग रहा है ना, मैंने कहा था ना मैचिंग करेगा ब्लैक।